ब्रूडर किसे कहते हैं? हम किस तरह अपने बर्ड्स के लिए ब्रूडर बना सकते हैं? क्या बर्ड्स के शौकीन के पास ब्रूडर होना चाहिए या नहीं होना चाहिए? अगर हम ब्रूडर का इस्तेमाल करते हैं तो ये किस लिए इस्तेमाल होता है और इसके क्या क्या फायदे हैं और किस तरीके से हम इसे इस्तेमाल कर सकते हैं? तो चलते हैं आज की वीडियो की तरफ। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज की वीडियो का टॉपिक है कि ब्रूडर क्या होता है। जब बच्चे अंडों में से निकल आते हैं तो बर्ड्स इनके ऊपर बैठ के इन्हें हीट प्रोवाइड करते हैं ताकि इन्हें सर्दी ना लगे और इनका टेम्परेचर मेंटेन रखते हैं। मगर बाज़-औक़ात ऐसा होता है कि कुछ बर्ड्स ऐसे होते हैं जो कि बच्चे निकलने के बाद अपने बच्चों के ऊपर बैठते नहीं हैं, ना ही उन्हें अच्छे तरीके से फीड करवाते हैं। और या फिर बाज़-औक़ात ऐसा भी हो सकता है कि आपके पास कोई बर्ड्स ऐसा हो जिसके बच्चे निकल आए या फिर वो बर्ड्स मर जाए या उड़ जाए या किसी भी वजह से वो बच्चे अकेले रह जाएं। या फिर अगर आप अपने बर्ड्स के बच्चों को हैंड फीड पे लेते हैं तो इस तरह के बर्ड्स के लिए आपको एक प्रॉब्लम पेश आएगी, यानी कि आप उनको किस तरीके से वो टेम्परेचर प्रोवाइड करेंगे जो कि उनके पेरेंट्स उनके ऊपर बैठ के प्रोवाइड करते हैं। इसलिए आपको एक चीज की जरूरत पड़ेगी जिसे ब्रूडर कहा जाता है। ब्रूडर उन बर्ड्स के लिए इस्तेमाल होता है या फिर उन पोल्ट्री फार्म्स में इस्तेमाल होता है जब बच्चे अंडों में से निकल आते हैं और उन्हें हीट प्रोवाइड की जाती है। ब्रूडर दरअसल एक केज या फिर एक बॉक्स नुमा होता है जिसके अंदर एक हीटर या फिर एक बल्ब लगा होता है। उस बल्ब के साथ एक थर्मास्टेट फिक्स किया जाता है जो कि उस ब्रूडर के अंदरूनी टेम्परेचर को मेंटेन करके रखता है। ब्रूडर तमाम अतराफ से बंद होता है ताकि इसके अंदर हवा ना जा सके। ब्रूडर को आप खुद भी बना सकते हैं। इसको बनाने का तरीका बहुत ही आसान है, जिसके लिए आपको एक बॉक्स या फिर एक केज चाहिए होगा। इसके लिए आप पोर्शन केज का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मिसाल के तौर पे अगर आपके पास कोई पोर्शन केज है जो कि 1.5 का हो तो आप उसको प्लास्टिक शीट से मुकम्मल तौर पे कवर कर सकते हैं। उसके अंदर आपको एक 100 वाट बल्ब की जरूरत होगी ताकि उसके अंदरूनी टेम्परेचर आप बाहर के टेम्परेचर से ज्यादा करके रखें। इसके अलावा आपको एक थर्मास्टेट की जरूरत होगी जो कि पाकिस्तान में बहुत ही सस्ता है। आप अगर उसे दराज.com से खरीदते हैं, जो कि एक वेबसाइट है, वो आपके घर पे डिलीवरी कर देते हैं। दराज.com में इसकी जो प्राइस है वो 350 रुपए है। आप इसे बहुत ही आसानी के साथ अपनी लाइट के साथ फिक्स करके रख सकते हैं। जब कभी भी आपके ब्रूडर का टेम्परेचर उस लिमिट तक पहुंचेगा जो कि आपने सेट करके रखा होगा तो ये ऑटोमेटिक बंद हो जाएगा, और जब कभी ये टेम्परेचर उस टेम्परेचर लेवल से कम होना शुरू हो जाएगा तो ये ऑटोमेटिक ऑन हो जाएगा। इस तरीके से आपके ब्रूडर का टेम्परेचर मेंटेन रहेगा। इसके अलावा अगर आप मैनुअली तरीके से इसको कंट्रोल करना चाहते हैं तो उसका तरीका भी बहुत ही आसान है। आप एक अदद बल्ब लेके आए और एक अदद रेगुलेटर जो कि पंखों के लिए इस्तेमाल होता है उसे उस बल्ब के साथ सीरीज में लगाएं, या फिर अगर आपको लगाना नहीं आता तो आप किसी इलेक्ट्रिशियन से उसे लगवा सकते हैं। ब्रूडर के अंदर आपको एक थर्मामीटर की जरूरत पड़ेगी जो कि आपको अंदर का टेम्परेचर बता सके। बल्ब के साथ कनेक्टेड रेगुलेटर के जरिए आप ब्रूडर के अंदरूनी टेम्परेचर और उसकी रोशनी को कंट्रोल करके रख सकते हैं। जितना आपको दरकार होगा उतना ही उसे आप मेंटेन करके रख दें। जब कभी भी आपके बर्ड्स के बच्चे छोटे होते हैं तो आप उन बर्ड्स के बच्चों को उठा के इस ब्रूडर के अंदर रख सकते हैं ताकि उन्हें मुनासिब टेम्परेचर मिल सके और आपके बर्ड्स के बच्चे सर्दी की वजह से ना मरें। जब बच्चे बहुत ही छोटे होते हैं और उनके ऊपर कोई भी फीदर्स नहीं होते तो उस वक्त बर्ड्स के बच्चों को ज्यादा सर्दी लगती है बनिस्बत बड़े बर्ड्स के। इसलिए उस वक्त का जो टेम्परेचर होता है वो आपको कम से कम 35 डिग्री सेंटीग्रेड रखना होगा, या फिर अगर आप फ़ारेनहाइट में वो टेम्परेचर देखना चाहते हैं तो वो 95 फ़ारेनहाइट होना चाहिए। इसके अलावा आपको ब्रूडर के अंदर नेस्टिंग मटेरियल की जरूरत होगी। नेस्टिंग मटेरियल आप वुड शेव भी डाल सकते हैं या इसके अलावा कोई भी ऐसी चीज डाल सकते हैं जो कि गर्म हो। एक तो नेस्टिंग मटेरियल का ये फायदा होगा कि बच्चे उसके ऊपर आसानी पड़े रहेंगे। जब कभी वो उसके ऊपर ड्रॉपिंग करेंगे तो वो ड्रॉपिंग आप आसानी के साथ क्लीन कर सकते हैं। आपको हमेशा एक चीज का ख्याल रखना चाहिए कि जब कभी भी आप उसके अंदर बच्चों को रखते हैं और बच्चे ड्रॉपिंग करने के बाद उसे गीला कर देते हैं तो आपको चाहिए कि आप उसे जल्द से जल्द क्लीन कर लें, क्योंकि अगर यही ड्रॉपिंग बच्चों के साथ लग जाए या फिर इन ड्रॉपिंग की वजह से अगर नेस्टिंग मटेरियल गीला हो जाए तो वो ठंडा हो जाता है, जिसकी वजह से बर्ड्स को नमूनिया हो सकता है। इसके अलावा जब कभी भी आप बर्ड्स के बच्चों को फीड करवाना चाहते हैं तो आपको चाहिए कि एक तो अपने हाथों को गर्म करें और दूसरा जिस जगह पे आप अपने बर्ड्स के बच्चों को उस ब्रूडर से बाहर निकालेंगे उस जगह का टेम्परेचर भी गर्म होना चाहिए, जो कि कम से कम उस ब्रूडर के टेम्परेचर जितना हो। क्योंकि अगर आप ब्रूडर से बच्चों को बाहर निकालते हैं और उन्हें ठंडे हाथों के साथ पकड़ते हैं और उन्हें फीड करवाते हैं और अगर बाहर का टेम्परेचर थोड़ा भी ठंडा होगा तो उससे प्रॉब्लम ये होगी कि आपके बर्ड्स के बच्चे जो कि अंदर से गर्म होके आए होंगे उन्हें सर्दी बहुत ही जल्दी लग जाएगी और उन्हें फ्लू और बुखार का मसला हो सकता है। दूसरा, इस ब्रूडर का यह भी फायदा है कि आप इस ब्रूडर को एज अ हॉस्पिटल केज भी इस्तेमाल कर सकते हैं। हॉस्पिटल केज भी एक छोटा सा केज होता है क्योंकि जब कभी भी हमारे बर्ड्स बीमार होते हैं तो हम उन्हें दूसरे बर्ड से अलग कर देते हैं, क्योंकि बाज़ बीमारियां ऐसी होती हैं जो कि एक बर्ड से दूसरे बर्ड में मुंतकिल होती हैं। इसलिए हमेशा आप याद रखें कि जब कभी भी आपके केज के अंदर कोई भी बर्ड्स बीमार हो आप उसे उठा के हॉस्पिटल केज में शिफ्ट कर दें। अगर आपके पास ब्रूडर है तो आप उसको हॉस्पिटल केज और ब्रूडर दोनों तरीके से इस्तेमाल कर सकते हैं। जब कोई भी बर्ड्स बीमार होता है तो बाकी बर्ड्स की निस्बत उसे सर्दी ज्यादा लगती है, इसलिए सर्दियों में जब कभी भी आपके कोई बर्ड्स बीमार होता है तो उसे ब्रूडर में रखे उसका टेम्परेचर 30 तक लेके चले जाएं और उसे फीड वगैरह भी ब्रूडर के अंदर ही प्रोवाइड करें।
अगर हो सकता है वो बर्ड ज्यादा वीक हो तो आप उसे हैंड फीड भी करवाएं, क्योंकि हैंड फीडिंग बहुत ही जरूरी होती है। जब कभी भी बर्ड्स बीमार होते हैं तो ज्यादातर बर्ड्स भूख की वजह से मर जाते हैं। इसके अलावा ये कि आपको अगर हैंड फीडिंग नहीं करानी आती तो आप हैंड फीडिंग जरूर सीख लें, क्योंकि अगर आप बर्ड्स रखते हैं तो आपको हैंड फीडिंग की जरूरत कभी भी पड़ सकती है। ये जरूरी नहीं कि आप हैंड फीडिंग सिर्फ और सिर्फ छोटे बच्चों को करवाएं। हैंड फीडिंग उन बर्ड्स को भी कराई जाती है जो कि बीमार होते हैं। हैंड फीडिंग कराने के 2 तरीके होते हैं, जिसके बारे में ऑलरेडी वीडियो मेरे चैनल के ऊपर अवेलेबल है। आप इस वीडियो के नीचे बर्ड्स लवर के नाम पे क्लिक करके मेरे चैनल का विजिट करें और वहां पे आप इस वीडियो को देख सकते हैं। हैंड फीडिंग 1 दिन के बच्चे को किस तरीके से कराई जाती है या फिर बड़े बच्चों को किस तरीके से कराई जाती है, इसकी तमाम डिटेल उस वीडियो के अंदर मौजूद है। अगर आप बर्ड्स का शौक करते हैं तो आपको ब्रूडर जरूर बनाना चाहिए। अगर आप ब्रूडर बनाते हैं तो अपने ब्रूडर की पिक्चर अपनी पिक्चर के साथ, अपने नाम के साथ मुझे भेज सकते हैं और मैं अपने चैनल पे उसे जरूर शेयर करूंगा और आपको अप्रिशिएट करूंगा कि आपने कितना अच्छा ब्रूडर बनाया है। इसके अलावा अगर किसी दोस्त का कोई क्वेश्चन है तो कमेंट्स बॉक्स में जरूर मेंशन करें। मैं कोशिश करूंगा कि उसके ऊपर वीडियो बनाऊं, या फिर मैं ये कोशिश करता हूं कि मैं अपने तमाम के तमाम कमेंट्स का जरूर रिप्लाई दे दूं। ये तो थी आज की वीडियो। उम्मीद करता हूं कि आपको पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें ताकि उन्हें भी इससे फायदा मिल सके। नए आने वाले दोस्त मेरे चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल का बटन जरूर दबाएं ताकि उन्हें आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। बाकी दुआ में याद रखें, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।